Students, this is part D from the question number 4. We are going to study that the study of the plants found in the xerophytic and the aquatic condition. So now, from the question number 4, part D, the first three specimens we are going to see from the xerophytic plants, which are three specimens. The first one is the Opuntia delini, then Calotropis procera and Acacia arabica. Okay, from the xerophytic plants. So what is the meaning of xerophytic plants? Xerophytic plants means those are living in the drought region or there is a no water supplies, less amount of the water which is supplying. So these are the xerophytic plants. Now here, in the xerophytic plant study, we are going to see the first plant, which is first specimen from the spot D, which is Opuntia delini. Opuntia delini, the Opuntia, the O should be always capital when you are writing in the genus and the species format. Now the O should be always capital from the given letter, the O should be always capital from the other letters. Now here the Opuntia delini, which is also called it as the nag fern. The leaves are modified to spines in order to reduce transpiration. The stem is fleshy due to the presence of mucilage that retain water. Now here students, you can see the Opuntia delini. Sabko pata hai Opuntia, jo Opuntia delini plant jo hai wo thoda thoda cactus ke jaisa dikhta hai. सो Opuntia delini जिसका जो स्किन जो होता है आउटर एक्सटर्नल स्किन विच इज थिक राइट एंड इंटरनल साइड में उसके जेल सब्सटेंसेस होते हैं. सो लीव्स आर मॉडिफाइड टू स्पाइंस. इसके जो लीव्स जो होते हैं वो स्पाइंस में मॉडिफाइड हो गए हैं इन ऑर्डर टू रिड्यूस ट्रांसपिरेशन. अगर हमारे दूसरे प्लांट्स के लीव्स देखेंगे तो क्या है कि वो पतले होते हैं, तो पतले होने की वजह से ट्रांसपिरेशन रेट ज़्यादा बढ़ जाता है. लेकिन यहाँ पे इसके जो लीव्स जो है वो स्पाइंस में कन्वर्ट हो गए हैं, तो क्या होगा, ज़्यादा ट्रांसपिरेशन का अमाउंट भी कम हो जाएगा. द स्टेम इज फ्लैशी ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ म्यूसिलेज दैट रिटेन वाटर. अगर आपने कभी कैक्टस और एलोवेरा को काट के देखा होगा तो उसके अंदर आपको क्या मिलता है, जेल सब्सटेंस, जेल लेयर मिलता है. तो वो जेल लेयर क्या करता है कि वो वाटर एब्जॉर्ब करके रखने का काम करता है. इन केस प्लांट को बहुत दिनों तक भी अगर हम पानी नहीं देंगे तो क्या होगा, वो सर्वाइव कर सकता है. किसके वजह से, उसके अंदर जो म्यूसिलेजिनस शीट होता है उसके वजह से. नाउ हियर यू कैन सी द स्पॉट डी दैट इज Opuntia delini. अब Opuntia delini में हम ये पूरा प्लांट रखेंगे पॉट के साथ, पूरा प्लांट पॉट के साथ आपको रखा जाएगा. आपको स्पॉट डी में क्या करना है, वहां जाना है और Opuntia delini, रिमेंबर स्टूडेंट, ओ शुड बी ऑलवेज कैपिटल और बाकी के जो लेटर्स होंगे वो स्मॉल लेटर्स में लिखना है. लेकिन ये जो ओ है अगर आपने स्मॉल लिख दिया तो क्या हो जाएगा, आपका आधा मार्क वहीं पे ही चला जाएगा. सो यू हैव टू राइट डाउन Opuntia delini, ओ शुड बी कैपिटल एंड जो बाकी के जो लेटर्स है वो स्मॉल इसमें लिखना है, स्मॉल लेटर्स में लिखना है. एंड देन यू हैव टू अंडरलाइन बिलो द जीनस एंड स्पीशीज. Opuntia के नीचे अलग अंडरलाइन करना है पेंसिल से, delini के नीचे अलग से अंडरलाइन करना है पेंसिल से. नाउ दिस इज द स्पेसिमेन फॉर द Opuntia delini विच वी विल गोइंग टू कीप इन द एग्जाम. ये पूरा प्लांट जो है वो पॉट के साथ हम रखेंगे. नाउ मूविंग टू अवर नेक्स्ट. नाउ स्टूडेंट्स, दिस इज पॉट डी फ्रॉम द क्वेश्चन नंबर 4. सो एज पर द plant we will only going to keep the whole plant like this. So this is the pot of Opuntia which is from the xerophytic condition. So inside the xerophytic condition there is a third plant which is the Opuntia delini. Now this is the Opuntia delini. In the exam we will going to keep this pot with this plant like this only. Now here students, from the question number 4, there is a next specimen which is the study of plant found in the xerophytic condition. Xerophytic condition में ही second plant है, that is the Calotropis procera. जैसे मैंने आपको बताया Opuntia delini के बारे में,
वैसे ही कैलेट्रोपिस पोसिरा में भी आपको सी कैपिटल लिखना है और बाकी सारे लेटर्स जो होंगे वो स्मॉल आएंगे, और जीनस और स्पीशीज के नीचे पेंसिल से आपको अंडरलाइन करना है। नाउ द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा, कैलेट्रोपिस प्रोसेरा जो है तो जो प्लांट जो है वो नॉन सकुलेंट्स होते हैं स्टूडेंट्स, जहाँ पे जेरोफाइटिक यानी कि ड्रॉट रीजन में भी वो पाए जाते हैं, डेजर्ट रीजन में भी पाए जाते हैं एंड वेस्ट लैंड में भी वो पाए जाते हैं। राइट, नाउ देयर लीव्स आर थिक एंड लेदरी, उनके जो लीव्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, मोटे और लेदरी होते हैं, जिसमें क्या होता है ट्रांसपिरेशन जो रेट होता है वो भी कम होता है एंड इट ऑल्सो पजेस द लैटेक्स। अभी इसमें से लैटेक्स भी हमको फॉर्म होता है। राइट, सो ये अगर आपने आपके आजू बाजू के एरिया में अगर देखा होगा तो इसको प्लांट आपको इजीली हो जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा, तो आप ये इजीली देख सकते हैं। सो दिस प्लांट कम्स इन द जीरोफाइटिक कंडीशन विच इज कैलेट्रोपिस प्रोसेरा, और कैलेट्रोपिस प्रोसेरा के लिए हम ये प्रिजर्व स्पेसिमेन रखेंगे। नाउ यू हियर यू कैन सी द बॉटल ऑफ द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा इन द सेकेंड डायग्राम, इन द सेकेंड पिक्चर यू कैन सी देर वी हैव रिटन द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा। एग्जाम के टाइम हम ये नाम हाइड कर देंगे और आपको आइडेंटिफाई करना है दैट विच स्पेसिमेन इट इज। ओके स्टूडेंट्स, नाउ मूविंग टू अवर नेक्स्ट स्पॉट, दैट इज द क्वेश्चन नंबर 4, स्पॉट डी विच इज द स्टडी ऑफ प्लांट फाउंड इन द जेरोफाइटिक कंडीशन, द प्लांट 3 और द स्पेसिमेन 3 विच इज एकेशिया एराबिका। एज आई टोल्ड यू एकेशिया एराबिका इज ऑल्सो द प्लांट विच इज फाउंड इन द जेरोफाइटिक कंडीशन। नाउ स्टूडेंट एकेशिया एराबिका एज आई टोल्ड यू द ए शुड बी ऑलवेज कैपिटल एंड द अदर लेटर शुड बी स्मॉल। नाउ इट इज ऑल्सो अ नॉन सक्युलेंट जेरोफाइटिक एंड लीव्स आर बाईपिनेटली कंपाउंड। बाईपिनेटली कंपाउंड मतलब एक ही ब्रांच में दो दो छोटे छोटे लीव्स के आपको क्या मिलेंगे, अगर आप आपके हैंडबुक के डायग्राम में देखेंगे तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ब्राउन कलर का एक प्लांट है उसमें बाईपिनेटली कंपाउंड मतलब दोनों साइड क्या होंगे आपको लीव्स दिख रहे, कंपाउंड लीव्स दिख रहे। राइट, मतलब एक पूरा लीफ नहीं है एक प्लांट के लिए, तो वहाँ पे कैसे है लीव्स जो है वो बाईपिनेटली कंपाउंड है, मतलब दोनों साइड पे क्या है कंपाउंड लीव्स है। द लीफलेट्स आर वेरी स्मॉल टू रिड्यूस ट्रांसपिरेशन, तो इसके जो लीफलेट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं जिसके वजह से ट्रांसपिरेशन भी बहुत कम होता है। इसके लिए ये प्लांट्स जो है वो जेरोपाइटिक कंडीशन में क्या किए जाते हैं पाए जाते हैं। नाउ हियर स्टूडेंट्स दीज आर द टू पॉइंट्स एंड हियर जैसे मैंने आपको बोला था ये हमारे तीन स्पेसिमन है जेरोफाइटिक कंडीशन के। कौन से वाले, फर्स्ट इज द ओपन चेयर डिलेनी, सेकेंड इज द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा एंड दिस इज द थर्ड वन विच इज द एकेशिया अराबिका। ओके नाउ स्टूडेंट्स दिस इज द स्पेसिमन ऑफ द एकेशिया अराबिका। यू कैन सी द ब्राउन कलर प्लांट विच इज प्रिजर्व इन द बॉटल एंड यू कैन सी द नेम एकेशिया अराबिका ऑन द बॉटल, बट इन द एग्जाम वी आर गोइंग टू हाइड दिस नेम एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई विच प्लांट इट इज। सो इट इज अ ब्राउन इन कलर, सो यू कैन ईजिली आइडेंटिफाई दिस इज एकेशिया अराबिका। नाउ दिस इज द जेरोफाइटिक कंडीशन प्लांट। सो इन द जेरोफाइटिक कंडीशन वी हैव सीन द थ्री प्लांट्स विच इज द फर्स्ट वन विच इज द ओपेंशिया डिलेनी, सेकेंड वन विच इज द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा, थर्ड वन इज द एकेशिया अराबिका एंड विच इज वेरी वेरी इजी टू आइडेंटिफाई। ओके द कैलेट्रोपिस प्रोसेरा यू विल गेट द बल्ब लाइक स्ट्रक्चर ऑन द टॉप ऑफ द स्टेम एंड हियर यू कैन सी द एकेशिया अराबिका विच इज द ब्राउन कलर प्लांट विच कैन बी प्रिजर्व इन द बॉटल। नाउ स्टूडेंट्स मूविंग टू अवर नेक्स्ट स्पेसिमेन विच इज द एक्वाटिक प्लांट्स। नाउ स्टूडेंट्स वी ऑल नो दैट द स्पॉट डी विच इज क्वेश्चन नंबर 4, फ्रॉम द क्वेश्चन नंबर 4 विच इज स्पॉट डी विच इज डिवाइडेड इंटू द टू पार्ट्स विच इज जेरोफाइटिक प्लांट्स एंड द एक्वाटिक प्लांट्स। सो यू हैव टू स्टडी द टू वेरियस डिफरेंट मेथड ऑफ प्लांट कंडीशन एंड विच टाइप ऑफ डिफरेंट प्लांट्स विच वी आर गेटिंग फ्रॉम दिस कंडीशन। नाउ हियर इन द क्वेश्चन नंबर 4 स्पॉट डी द जेरोफाइटिक प्लांट्स मीन्स जहां पे जेरोफाइटिक प्लांट्स कंडीशन किसने अडॉप्ट किया है वो प्लांट्स के बारे में हम क्या करेंगे स्टडी करेंगे। नाउ जीरोफाइटिक प्लांट्स मीन्स यू ऑलरेडी नो द जीरोफाइटिक मीन्स जहां पे
पानी कम होता है विच इज द डेजर्ट एरिया राइट. सो जेरोफाइटिक प्लांट्स में हम यहाँ पे तीन प्लांट स्टडी करेंगे विच इज द फर्स्ट वन विच इज द स्पेसिमेन. दिस इज द प्रिजर्व स्पेसिमेन ऑफ कैलोट्रोपिस प्रोसेरा. सो दिस इज द कैलोट्रोपिस प्रोसेरा एंड दिस वन इज द एकेशिया अराबिका. नाउ थर्ड वन इज द ओपेंशिया. नाउ द ओपेंशिया वी विल गोइंग टू कीप एज अ प्लांट होल प्लांट विद द पॉट. सो ओपेंशिया यू विल इजिली गोइंग टू आइडेंटिफाई विच विल कीप विद द पॉट. नाउ हियर दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल ऑफ कैलोट्रोपिस प्रोसेरा एंड दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल ऑफ द एकेशिया अराबिका विच इज फ्रॉम स्पॉट डी एंड दिस बोथ प्लांट इज कंटेनिंग द जीरोफाइटिक कंडीशन. ओके नाउ दिस इज द स्पेसिमेन और दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल प्रिजर्व प्लांट बॉटल वी विल गोइंग टू कीप इन द एग्जाम इफ वी आर कीपिंग एनी वन फ्रॉम दिस. सो देर विल बी द कैलोट्रोपिस और द एकेशिया और द ओपेंशिया विच वी विल गोइंग टू कीप एज इट इज इन द पॉट. सो वो हम पॉट के साथ ही रखेंगे ओपेंशिया और ये दो जो है वो क्या है प्रिजर्व मटेरियल है. तो ऐसे ही हम क्या करेंगे लेबल हाइड कर देंगे और आपको एग्जाम में क्या दिया जाएगा सिर्फ ये बॉटल रखे जाएंगे. आपको स्पॉट डी की तरफ जाना है, कोई भी डायग्राम ड्रॉ नहीं करना है, सिर्फ तीन पॉइंट लिखने हैं. या तो फिर इसका ये दिया है तो इसके लिखने हैं, अगर ये स्पेसिमेन दिया तो इसका लिखना है, या फिर ओपेंशिया जो पॉट में दिया जाएगा उसका लिखना है. नाउ हियर स्टूडेंट्स विल स्टार्ट द स्पॉट डी अगेन विद द क्वेश्चन नंबर 4. इन द फर्स्ट कंडीशन वी हैव स्टडीड ऑलरेडी द जेरोफाइटिक प्लांट कंडीशन. नाउ हियर विल गोइंग टू स्टडी द एक्वाटिक कंडीशन ऑफ द प्लांट. मीन्स हमें एक्वाटिक कंडीशन में कौन से प्लांट मिलते हैं. जैसे जेरोफाइटिक कंडीशन में हमने तीन प्लांट्स देखे थे, अब हम एक्वाटिक कंडीशन में हमको कौन से वो तीन प्लांट्स मिलते हैं वो देखेंगे और हम कौन से स्टडी करने वाले हैं और कौन से स्पेसिमेन एग्जाम में रखने वाले हैं वो आपको देखना है. द फर्स्ट प्लांट विल गोइंग टू टेक विच इज हाइड्रिला देन इकॉर्निया और उसके बाद टाइफा. नाउ स्टूडेंट्स दिस इज द एक्वाटिक प्लांट. ये भी क्वेश्चन नंबर 4 का ही पार्ट है स्पॉट डी विच इज, लेकिन स्पॉट डी इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स. द फर्स्ट वन इज द जेरोफाइटिक कंडीशन and the other one which is the aquatic condition. Now we are studying the aquatic condition plants. Now the study of the plant found in the aquatic condition. Now in the exam you have to write down when you are going on the spot D. On your answer sheet you have to write down spot D and after that spot D you have to write down study of plant found in the aquatic condition whether it is hydrilla or whether it can be cornea or it can be typha also. Okay. For the same thing you have to follow for the xerophytic plants also. Now the first which we are going to see the hydrilla. It is a submerged rooted hydrophyte found in the fresh water pond. The stem is soft and slender with the thin membrane leaves in the whorls of 3A. Now the hydrilla is the submerged rooted plant. So hydrilla हमको कहाँ पे मिलता है, गहरे पानी में मिलता है और पानी के अंदर क्या रहता है उसके जो roots होते हैं वो पानी के अंदर ही rooted होते हैं. Now the hydrophyte found in the fresh water pond. Fresh water में found होता है, कहाँ पे pond water में, जहाँ पे ponds होते हैं वहाँ पे क्या मिलता है हमको hydrilla मिलता है green color का, आपको दिखाई देगा. The stem is soft and slender with the thin membranes. Slender and soft मतलब कि कहीं पे भी movable हो सकते हैं and soft मतलब अगर उसको तोड़ेंगे तो फटाक से टूट जाएगा. So that is the stem will be soft and slender. And membranous leaves in the whorls. Membranous leaves मतलब बहुत सारे parts में उसके जो leaves जो है वो divide है. जो उसके whorls जो होते हैं, जो उसके petals जो होते हैं, जो leaf structure जो होता है वो 3 और 8 के combination में क्या हुआ होता है, divide हुआ होता है. Now here you can see with the help of the specimen, hydrilla is looking like this. So in the exam we will going to keep this specimen. If there is a hydrilla, we will going to keep this specimen. So you have to identify this is hydrilla. You can see the membranous leaves which can be divided into 3 and 8 pair and the stem which is a soft and slender. So here you can easily identify this is the hydrilla plant which is the preserved specimen which we will going to keep. Now moving to our next plant which is Icornia. Icornia. Now students, Icornia which is also present in the
preserve material form. Now here the cornea is the free floating hydrophyte that grows in the fresh water bodies. अब इकोर्निया के बारे में अगर हम पढ़ेंगे तो क्या है, इकोर्निया भी फ्रेश वाटर बॉडीज में ही फाउंड होता है. कैसा होता है? फ्री फ्लोटिंग बॉडी. फ्री फ्लोटिंग बॉडी मतलब वाटर के ऊपर क्या होता है, फ्लोट होता है. उसमें क्या होता है, एयर स्पेसेस होते हैं जहां पे क्या कर सकता है वो ऑक्सीजन को क्या कर सकता है, मतलब एयर पास होने के लिए उसके पास चेंबर होता है. तो वो इसके लिए क्या करता है, वो एयर चेंबर्स के वजह से वो वाटर के ऊपर क्या हो सकता है, फ्लोट हो सकता है. दे हैव रूट पॉकेट्स, रूट हेयर्स आर एबसेंट. उनके पास क्या होते हैं, रूट पॉकेट्स होते हैं. उनके रूट हेयर जो होते हैं वो क्या होते हैं, एबसेंट होते हैं इसमें. नाउ हियर आप ये स्पेसिमेंस के थ्रू इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इकोर्निया कैसे दिखता है. नाउ इकोर्निया आप देख सकते हैं वहां पे आपको बल्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है. वो बल्ब स्ट्रक्चर जो होता है वहां पे एयर स्पेसेस होते हैं, तो उसके हेल्प के थ्रू वो क्या कर सकता है, वाटर के ऊपर फ्लोट हो सकता है. और उसके यहाँ पे क्या है, रूट कैप्स है. रूट कैप्स क्या करते हैं, उसको वाटर के ऊपर फ्लोट होने के लिए हेल्प करते हैं. और नीचे से जो रूट होता है वो क्या होता है, सॉइल के अंदर डिप्ड होता है. नाउ द नेक्स्ट स्पेसिमेन विच इज द टाइफा इज एन एम्फीबियस एंकर्ड हाइड्रोफाइट्स. हाइड्रोफाइट्स का मतलब क्या होता है, हाइड्रोफाइट्स में जो पानी में मिलते हैं, राइट, एंड दैट ग्रोज इन द शैलो वाटर एंड द मार्शी प्लेसेस. शैलो वाटर मतलब शैलो वाटर, जहां पे पानी कैसा रहेगा, शैलो मीन्स कम पानी में, और मार्शी मतलब जहां पे जैसे मिट्टी कीचड़ वाला जहां पे जो एरिया होता है ना, वहां पे वो सारे वो प्लेसेस पे वो हमको फाउंड होता है. द प्लांट्स हैज द राइजोमेटस स्टेम एडवेंटेजियस रूट एमर्ज्ड लीव. ओके, तो कैसा है ये प्लांट, राइजोमेटस स्टेम है, ठीक है. राइजोम जो होता है वो एक्चुअली स्टेम फॉर्मेट में हमको दिखाई देता है. एडवेंटेजियस रूट एंड एमर्ज्ड लीव्स आर देयर. तो अगर आप देखेंगे ये प्लांट जो है, इसका जो ऊपर टाइफा का जो ऊपर वाला पार्ट रहता है, जो स्टेम रीजन, एंड दिस इज द अपर पार्ट, यू कैन इजिली आइडेंटिफाई द रेड कलर का टाइफा होता है वो ऐसे दिखाई देता है. तो टाइफा इज द प्रिजर्व मटेरियल विच वी विल गोइंग टू कीप लाइक दिस. और आपको वो ही दो पॉइंट्स लिखने हैं जो हमने आपको लिखवाए हैं और यहाँ पे दिए हैं PDF के फॉर्मेट में, राइट. सो दिस इज द टाइफा स्पेसिमेन. इवेंचुअली हम क्या करेंगे, लेबल को हाइड कर देंगे और आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा प्लांट है. तो अगर टाइफा है या फिर इकोर्निया है या फिर हाइड्रिला है, आप बहुत इजीली क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं स्टूडेंट्स. या तो क्या करेंगे हम, ये 6 स्पेसिमेन जो होते हैं वो किस में आएंगे, स्पॉट डी में आएंगे. इन द स्पॉट डी विच इज कंटेनिंग द 6 स्पेसिमेन, फ्रॉम दिस 6 स्पेसिमेन वी विल गोइंग टू कीप एनी 1 स्पेसिमेन. सो यू हैव टू आइडेंटिफाई whether it is a xerophytic plants or whether it is a aquatic plants. तो xerophytic है तो xerophytic में कोई तो 3 आएंगे. कौन से है 3, Opuntia dillani, Calotropis procera and the next is Acacia arabica. अगर aquatic plant है तो aquatic plants में से क्या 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 आएंगे, that will be the Icornia, Hydrilla and Typha. Okay, these are the 3 plants which we will going to keep. So these are the 6 specimens. Only the one that is Opuntia dillani we will going to keep in the pot. Now students, this is the question number 4 and spot D. From the spot D, there the spot D is divided into 2 parts, which is xerophytic and the aquatic plants condition. So in the xerophytic condition we have already seen the 3 various type of aquatic xerophytic plant conditions, and here is the 3 plant which is the aquatic plant condition. So here we will this 3 plant which we will going to take, which is all our preserve material. Now here you can see with the help of this bottle, this is the preserve material of the hydrilla. This is the bottle of the hydrilla, and in the exam we will going to keep this hydrilla like this. And this label we will going to hide, and you have to identify which plant it is. So this is hydrilla, this is Icornia, and this is typha. So this is the Icornia.
सो इकॉर्निया वी विल गोइंग टू कीप इट लाइक दिस इन द एग्जाम इफ यू आर गोइंग ऑन द स्पॉट डी सो हियर वी विल गोइंग टू हाइड दिस लेबल एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई एंड इन द थर्ड स्पेसिमेन देर इज अ टाइफा इफ वी आर कीपिंग द टाइफा इन द एग्जाम अगर हम टाइफा रख रहे हैं या फिर हाइड्रीला रख रहे हैं या तो फिर इकॉर्निया रख रहे हैं इन तीनों में से कोई भी एक रख सकते हैं तो क्या होगा हम क्या करेंगे लेबल हाइड कर देंगे और आपको क्या करना है आइडेंटिफाई करना है और उसके तीन पॉइंट्स लिखने हैं ऑब्जर्वेशन के लिए यू डू नॉट नीड टू ड्रॉ एनी काइंड ऑफ डायग्राम इन द स्पॉट ओके सो यू जस्ट हैव टू राइट इट डाउन द थ्री पॉइंट्स ऑफ द स्पॉटिंग नाउ दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल ऑफ हाइड्रीला दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल ऑफ इकॉर्निया एंड दिस इज द प्रिजर्व मटेरियल ऑफ टाइफा एंड यू कैन बी इजिली आइडेंटिफाई नाउ इन द स्पॉट डी you just have to write it down the first thing which is the in the handbook which is given the study of the plants found in the xeric and the aquatic condition now these are the plant which is form in the aquatic condition so spot d the plant found in the aquatic condition whether it can be hydrilla whether it can be cornea or it can be typha